सवाना के सुनहरे दिल में कोवू नाम का एक शक्तिशाली शेर ताकत और गर्व के साथ राज करता था। हर प्राणी उसकी दहाड़ से डरता था, गहरी और गरजती हुई, मैदानों में गर्जना करती हुई। फिर भी अंदर ही अंदर कोवू को एक खालीपन महसूस हो रहा था, जिसका नाम वो नहीं बता सकता था। एक तपती दोपहर, एक छोटा नीला पक्षी उसके पास आकर बैठा। तुम हमेशा इतनी जोर से क्यों दहाड़ते हो? पक्षी चहचहाया। सबको याद दिलाने के लिए कि मैं राजा हूं, कोवू गरजा। लेकिन राजाओं को चिल्लाने की जरूरत नहीं होती, पक्षी ने धीरे से कहा। उन्हें बस दयालु होने की जरूरत होती है। कोवू ने भौहें चढ़ाईं, लेकिन पक्षी वहीं रहा, हर दिन मधुर धुनें गाता रहा। धीरे धीरे कोवू सुनने लगा, हवा को, घास को, शावकों की हंसी को। सवाना अब खाली नहीं लग रहा था। एक रात तूफान आया और पक्षी का पंख चोटिल हो गया। कोवू ने उसे अपने पंजे के नीचे तब तक पनाह दी जब तक बारिश रुक नहीं गई। जब भोर हुई तो चिड़िया फिर से गाने लगी। उसका गाना पहले से भी ज्यादा तेज था। उस दिन से कोवू अब डरने के लिए नहीं दहाड़ता था, वो जीवन का जश्न मनाने के लिए दहाड़ता था। वो जमीन पर गूंजती थी, किसी चेतावनी के रूप में नहीं, बल्कि सुरक्षा के वादे के रूप में। और इस तरह शेर और छोटी चिड़िया एक किंवदंती बन गए, एक याद दिलाने के लिए कि सबसे मजबूत दिल भी कोमल हो सकते हैं। सवाना के सुनहरे दिल में कोवू नाम का एक शक्तिशाली शेर ताकत और गर्व के साथ राज करता था। हर प्राणी उसकी दहाड़ से डरता था, गहरी और गरजती हुई, मैदानों में गर्जना करती हुई। फिर भी अंदर ही अंदर कोवू को एक खालीपन महसूस हो रहा था, जिसका नाम वो नहीं बता सकता था। एक तपती दोपहर, एक छोटा नीला पक्षी उसके पास आकर बैठा। तुम हमेशा इतनी जोर से क्यों दहाड़ते हो? पक्षी चहचहाया। सबको याद दिलाने के लिए कि मैं राजा हूं, कोवू गरजा। लेकिन राजाओं को चिल्लाने की जरूरत नहीं होती, पक्षी ने धीरे से कहा। उन्हें बस दयालु होने की जरूरत होती है। कोवू ने भौहें चढ़ाईं, लेकिन पक्षी वहीं रहा, हर दिन मधुर धुनें गाता रहा। धीरे धीरे कोवू सुनने लगा, हवा को, घास को, शावकों की हंसी को। सवाना अब खाली नहीं लग रहा था। एक रात तूफान आया और पक्षी का पंख चोटिल हो गया। कोवू ने उसे अपने पंजे के नीचे तब तक पनाह दी जब तक बारिश रुक नहीं गई। जब भोर हुई तो चिड़िया फिर से गाने लगी। उसका गाना पहले से भी ज्यादा तेज था। उस दिन से कोवू अब डरने के लिए नहीं दहाड़ता था, वो जीवन का जश्न मनाने के लिए दहाड़ता था। वो जमीन पर गूंजती थी, किसी चेतावनी के रूप में नहीं, बल्कि सुरक्षा के वादे के रूप में। और इस तरह शेर और छोटी चिड़िया एक किंवदंती बन गए, एक याद दिलाने के लिए कि सबसे मजबूत दिल भी कोमल हो सकते हैं। सवाना के सुनहरे दिल में कोवू नाम का एक शक्तिशाली शेर ताकत और गर्व के साथ राज करता था। हर प्राणी उसकी दहाड़ से डरता था, गहरी और गरजती हुई, मैदानों में गर्जना करती हुई। फिर भी अंदर ही अंदर कोवू को एक खालीपन महसूस हो रहा था, जिसका नाम वो नहीं बता सकता था। एक तपती दोपहर, एक छोटा नीला पक्षी उसके पास आकर बैठा। तुम हमेशा इतनी जोर से क्यों दहाड़ते हो? पक्षी चहचहाया। सबको याद दिलाने के लिए कि मैं राजा हूं, कोवू गरजा। लेकिन राजाओं को चिल्लाने की जरूरत नहीं होती, पक्षी ने धीरे से कहा। उन्हें बस दयालु होने की जरूरत होती है। कोवू ने भौहें चढ़ाईं, लेकिन पक्षी वहीं रहा, हर दिन मधुर धुनें गाता रहा। धीरे धीरे कोवू सुनने लगा, हवा को, घास को, शावकों की हंसी को। सवाना अब खाली नहीं लग रहा था। एक रात तूफान आया और पक्षी का पंख चोटिल हो गया। कोवू ने उसे अपने पंजे के नीचे तब तक पनाह दी जब तक बारिश रुक नहीं गई। जब भोर हुई तो चिड़िया फिर से गाने लगी। उसका गाना पहले से भी ज्यादा तेज था। उस दिन से कोवू अब डरने के लिए नहीं दहाड़ता था, वो जीवन का जश्न मनाने के लिए दहाड़ता था। वो जमीन पर गूंजती थी, किसी चेतावनी के रूप में नहीं, बल्कि सुरक्षा के वादे के रूप में। और इस तरह शेर और छोटी चिड़िया एक किंवदंती बन गए,
एक याद दिलाने के लिए कि सबसे मजबूत दिल भी कोमल हो सकते हैं। सवाना के सुनहरे दिल में कोवू नाम का एक शक्तिशाली शेर ताकत और गर्व के साथ राज करता था। हर प्राणी उसकी दहाड़ से डरता था, गहरी और गरजती हुई, मैदानों में गर्जना करती हुई। फिर भी अंदर ही अंदर कोवू को एक खालीपन महसूस हो रहा था, जिसका नाम वो नहीं बता सकता था। एक तपती दोपहर, एक छोटा नीला पक्षी उसके पास आकर बैठा। तुम हमेशा इतनी जोर से क्यों दहाड़ते हो? पक्षी चहचहाया। सबको याद दिलाने के लिए कि मैं राजा हूं, कोवू गरजा। लेकिन राजाओं को चिल्लाने की जरूरत नहीं होती, पक्षी ने धीरे से कहा। उन्हें बस दयालु होने की जरूरत होती है। कोवू ने भौहें चढ़ाईं, लेकिन पक्षी वहीं रहा, हर दिन मधुर धुनें गाता रहा। धीरे धीरे कोवू सुनने लगा, हवा को, घास को, शावकों की हंसी को। सवाना अब खाली नहीं लग रहा था। एक रात तूफान आया और पक्षी का पंख चोटिल हो गया। कोवू ने उसे अपने पंजे के नीचे तब तक पनाह दी जब तक बारिश रुक नहीं गई। जब भोर हुई तो चिड़िया फिर से गाने लगी। उसका गाना पहले से भी ज्यादा तेज था। उस दिन से कोवू अब डरने के लिए नहीं दहाड़ता था, वो जीवन का जश्न मनाने के लिए दहाड़ता था। वो जमीन पर गूंजती थी, किसी चेतावनी के रूप में नहीं, बल्कि सुरक्षा के वादे के रूप में। और इस तरह शेर और छोटी चिड़िया एक किंवदंती बन गए, एक याद दिलाने के लिए कि सबसे मजबूत दिल भी कोमल हो सकते हैं।